स्वागतम जानाइछो। पांच दिन पूर्वे प्रधानमंत्री नरेन्द्र मोदीए उद्बोधन करिछिले गांधीनगर और मुम्बईर माजत भारत प्रथम सुपार स्पीडर ट्रेन वंदे भारत एक्सप्रेस और वंदे भारत एक्सप्रेस पांच दिन पास क्षति साधन से। पांच दिन पूर्वे प्रधानमंत्री नरेन्द्र मोदीए जी वंदे भारत एक्सप्रेस उद्बोधन करिछिले और मंतव्य करिछिले जे वंदे भारत एक्सप्रेस भारतक एक नतुन मात्रा दिब, क्यों भारत प्रथम सेमी हाई स्पीड ट्रेन आसिले वंदे भारत एक्सप्रेस और वंदे भारत एक्सप्रेस उद्बोधन अनुष्ठानक विशाल उद्यापने उद्बोधन करा हुइछिले प्रधानमंत्री नरेन्द्र मोदी द्वारा। और गुजरात निर्वाचन पूर्वे गांधीनगर और मुम्बईर माजत এই প্রথমখন বন্দে ভারত এক্সপ্রেস ট্রেন মুকলি করা হয়েছিল। বিগত 30 সেপ্টেম্বর প্রধানমন্ত্রী গান্ধীনগর আর মুম্বাইর মাজত আরম্ভ করেছিল এই বন্দে ভারত এক্সপ্রেস ট্রেন। আর তার পাছতে আজির দিন মহর সৈতে কুন্দা লাগি ভাঙি পড়েছে বন্দে ভারত এক্সপ্রেস ট্রেনের সম্মুখের অংশ। ভারতের প্রথমখন সেমি হাই স্পিড ট্রেন হয়েছে বন্দে ভারত এক্সপ্রেস। প্রতি ঘন্টাত 180 কিলোমিটার গতিবেগে চলার ক্ষমতা রাখে এই বন্দে ভারত এক্সপ্রেসে। এসপ্তাহতেই ভাঙিল ভারতের প্রথম সুপার ট্রেন বন্দে ভারত এক্সপ্রেস। 30 সেপ্টেম্বর প্রধানমন্ত্রীয়ে করেছিল মুকলি। মহর জাকর সঙ্গে খুন্দা লগাত ক্ষতি হয়েছে বন্দে ভারত এক্সপ্রেসর। বৃহস্পতিবারে আহমেদাবাদের সমীপর এক স্থানত মহর জাকর সঙ্গে খুন্দা লাগে ভাঙিছে সমুখ ভাগ। এই মুহূর্ত দৃশ্য দেখাবলে অনুরোধ জানাইছো। এখন উইন্ডত আমি দেখাইছো 30 সেপ্টেম্বরের দৃশ্য যত প্রধানমন্ত্রীয়ে উদ্বোধন করেছে বন্দে ভারত এক্সপ্রেস। আর আনফালে 6 অক্টোবর অর্থাৎ আজির দিনটোর এই দৃশ্য, আজির দিনটোর এই দৃশ্য আহমেদাবাদের সমীপত এনেদরে বন্দে ভারত এক্সপ্রেসের সম্মুখভাগ ভাঙি পড়েছে। ভারতের প্রথম সেমি হাই স্পিড ট্রেন হয়েছে বন্দে ভারত এক্সপ্রেস। আর এই ট্রেন উদ্বোধন করার সময়সাত প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীয়ে মন্তব্য করেছিল যে বন্দে ভারত এক্সপ্রেসে ভারতক এক নতুন মাত্রা দিব। আর যিসকলে পূর্বে বিমানের জড়িয়ে যাত্রা করেছিল তেওঁলোকেও লাহে লাহে বন্দে ভারত এক্সপ্রেসলৈ বা বন্দে ভারত এক্সপ্রেসত যাত্রা করবলে আগ্রহী হব। কেন এখন বিমানত যাত্রা করার সময়সাত যিমান শব্দ শুনা যায় সেই শব্দরে কথা পাতিবলৈ অসুবিধা হয়। কিন্তু বন্দে ভারত এক্সপ্রেসত বিমানের শব্দতকৈও 100 গুণ কম শব্দ শুনি বাহিরর বন্দে ভারত এক্সপ্রেসর নানান গুণের কথা উল্লেখ করেছিল প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীয়ে। কিন্তু আন্তঃগাঁথনির ফালের বন্দে ভারত যে এক্সপ্রেস, এই এক্সপ্রেস নির্মাণ করা হয়েছিল আর এই বন্দে ভারত এক্সপ্রেস ভারতীয় ট্রেন আছে আর এই ভারতীয় ট্রেন যেহেতু ভারতের নির্মাণ করা হয়েছে এনেদরে ভাঙি পড়েছে এসপ্তাহতে এটা মহর জাকর সঙ্গে খুন্দা লাগি। এটা 30 সেপ্টেম্বর ভিজুয়েল আর আনটো আজির দিনটোর ভিজুয়েল। আর দেখা গৈছে এফালে প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীয়ে উদ্বোধন করেছে, আনফালে 6 অক্টোবর তারিখে এনেদরে ভাঙি পড়েছে বন্দে ভারত এক্সপ্রেস। বন্দে ভারত এক্সপ্রেস উদ্বোধন করার সময়সাত প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীয়ে কি কৈছিলে আগবাইছে। थोड़ी देर पहले मैंने गांधीनगर मुंबई वंदे भारत एक्सप्रेस के तेज रफ्तार सफर का अनुभव किया। ये सफर था तो कुछ मिनटों का ही, लेकिन ये मेरे लिए बहुत गौरव से भरे क्षण थे। मैं आज ट्रेन में सफर कर रहा था, डिपार्टमेंट के लोग कई खूबियां बताते रहते हैं, एडवर्टाइजमेंट भी करते रहते हैं, कितनी स्पीड है क्या व्यवस्था है सब। लेकिन एक और पहलू जो शायद डिपार्टमेंट की तरफ का ध्यान नहीं गया है, मुझे वो अच्छा लगा, मैं बताना चाहता हूं। ये जो वंदे भारत ट्रेन है, मैं कोई गणितज्ञ नहीं हूं, वैज्ञानिक नहीं हूं, लेकिन मोटा मोटा मैं अंदाज लगा सकता हूं कि हवाई जहाज में यात्रा करते समय अंदर जितनी आवाज आती है, वंदे भारत ट्रेन में वो आवाज शायद 100वें हिस्से की हो जाती है।
यानी 100 गुना ज्यादा आवाज विमान में होती है। विमान में अगर बातचीत करनी है तो काफी दिक्कत रहती है। मैं वंदे भारत ट्रेन में देख रहा था, आराम से मैं लोगों से बातचीत कर रहा था क्योंकि कोई आवाज ही नहीं थी बाकी। इसका मतलब जो लोग हवाई जहाज के आदि हैं उनको अगर ये आवाज के विषय में ज्ञान हो जाएगा, मैं पक्का मानता हूं वो हवाई जहाज नहीं वंदे भारत ट्रेन पसंद करेंगे। थोड़ी देर पहले मैंने गांधीनगर मुंबई वंदे भारत एक्सप्रेस के तेज रफ्तार सफर का अनुभव किया। ये सफर था तो कुछ मिनटों का ही, लेकिन ये मेरे लिए बहुत गौरव से भरे क्षण थे। मैं आज ट्रेन में सफर कर रहा था, डिपार्टमेंट के लोग कई खूबियां बताते रहते हैं, एडवर्टाइजमेंट भी करते रहते हैं, कितनी स्पीड है, क्या व्यवस्था है सब। लेकिन एक और पहलू जो शायद डिपार्टमेंट की तरफ का ध्यान नहीं गया है, मुझे वो अच्छा लगा, मैं बताना चाहता हूं। ये जो वंदे भारत ट्रेन है, मैं कोई गणितज्ञ नहीं हूं, वैज्ञानिक नहीं हूं, लेकिन मोटा मोटा मैं अंदाज लगा सकता हूं कि हवाई जहाज में यात्रा करते समय अंदर जितनी आवाज आती है वंदे भारत ट्रेन में वो आवाज शायद 100वें हिस्से की हो जाती है। यानी 100 गुना ज्यादा आवाज विमान में होती है। विमान में अगर बातचीत करनी है तो काफी दिक्कत रहती है। मैं वंदे भारत ट्रेन में देख रहा था, आराम से मैं लोगों से बातचीत कर रहा था क्योंकि कोई आवाज ही नहीं थी बाकी। इसका मतलब जो लोग हवाई जहाज के आदि हैं उनको अगर ये आवाज के विषय में ज्ञान हो जाएगा, मैं पक्का मानता हूं वो हवाई जहाज नहीं वंदे भारत ट्रेन पसंद करेंगे। थोड़ी देर पहले मैंने गांधीनगर मुंबई वंदे भारत एक्सप्रेस के तेज रफ्तार सफर का अनुभव किया। ये सफर था तो कुछ